तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Vivo T3X 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूँ जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा और यह सब सेटिंग आपके फ़ोन में होता है। चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद नीचे सिस्टम पर क्लिक करना है। देन अब आपको डेवलपर ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन में इनेबल करने आता है, अबाउट फ़ोन में जाने बाद वर्जन पर जाने बाद आप बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम एक मिलेगा, एक सेटिंग। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, तो अब आपको इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को आप ऑन कर देंगे तो आपका Vivo T3X 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। इस सेटिंग को करते ही आपका स्पीकर फटा हो चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो यह सेटिंग आपको अपने फ़ोन में कर देना है। इसको करने के बाद तो अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, तो मोनो ऑडियो को आपको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने से आपका स्पीकर का आवाज़ बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाता है, काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। तो आपको यह दो इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। इसको दोनों कर देंगे तो आपका Vivo T3X 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट सेटिंग बताता हूँ जो कि आपके एंड्रॉयड फ़ोन में होता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। यहाँ पर इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ काफ़ी बढ़ जाता है। तो दोस्तों यही आपको 3 इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वाचिंग।